दोस्तों सुबह जब मैं अपने छत पे आया तो मुझे दिखा कि मेरे जो चिड़िया के दाने हैं चावल के वो ख़त्म हो चुके हैं। तो मैंने अपने हाथ में जो है चावल के दाने ले लिए और उसे अपने दीवार पे डाल दिए। अब थोड़ी देर में यहाँ पर चिड़िया आके ये दाने खाने लग जाएंगी। दोस्तों ये वही चिड़िया है जो कि 5G के ज़माने में काफ़ी ज़्यादा कम हो चुकी है, पर ये अब भी हमारे गांव में देखने मिलती है। और मैंने अभी उसके बाद अपना स्प्रे ले लिया और अपने छोटे छोटे जो मैंने प्लांट बनाए हैं जो टी के कप में, तो यहाँ पर उसको मैं पानी देने लग गया। और थोड़ी देर में आपको मैं व्यू बताने वाला हूँ कि यहाँ पर देखिए हमारी जो चिड़िया है यहाँ पर दाने खाने लग गई है, जो काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर संख्या में देखे जा सकती है। अभी जब मैं नीचे चला जाऊँगा तो काफ़ी ज़्यादा चिड़िया यहाँ पर आने लग जाएंगी। तो दोस्तों वीडियो को एंजॉय कीजिए, पसंद आया तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए।